हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों, आज है थर्सडे का दिन, इसलिए क्या किए हैं, दुकान जाने के लिए हम रेडी हो गए हैं और येलो कलर का शर्ट पहने हैं और लाइट ग्रे कलर का हम जीन्स पहने हैं। तो अभी इस वक्त दुकान जाने के लिए हम रेडी हो चुके हैं और डाइनिंग टेबल के पास खड़े हैं क्योंकि हमारा खाना लगने वाला है। तो आज के दिन की शुरुआत हम करते हैं सुबह के खाने से। तो गाइस आइए आपको हम दिखाते हैं खाने में क्या बना है। तो गाइस आज के खाने में बना है पालक की पूड़ी है, भिंडी का भुजिया है, आलू गोभी का भुजिया है और ये बना है हलवा, जो कि सूजी का हलवा है। तो आइए अपने खाना को फिनिश करते हैं और निकलते हैं अपने दुकान के लिए। हे गाइस, अभी सुबह सुबह अपनी स्कूटी को लेकर के हम निकले हैं अपने दुकान जाने के लिए। तो जैसे ही स्कूटी स्टार्ट किए हैं और घर से निकले हैं तो स्कूटी खटखट पता नहीं कैसे बज रही है। पिछले वाले व्हील के पास से खटखट बजने की आवाज़ आ रही है और जैसे ही गाड़ी हमारा 25 से ऊपर जा रहा है तो खटखटाहट का आवाज़ कम हो जा रहा है और जैसे ही 25 से नीचे रह रहे हैं तो खटखट कर रहा है और ब्रेकर के अंदर में जाने पर गाड़ी रुक भी जा रहा है और गाड़ी खिंचा नहीं रहा है। तो सर लिख रहा है स्कूटी प्रॉब्लम इशू। तो ये समझ में नहीं आ रहा है ऐसा हो क्यों रहा है। अब तो देखते हैं ओला सर्विस सेंटर में दिखवाते हैं गाड़ी को या फिर बाहर में दिखवाएंगे, क्योंकि गाड़ी में इस तरह का प्रॉब्लम आना मतलब अच्छी बात नहीं है और प्लस गाड़ी चलाने में भी अच्छी बात नहीं है। तो फिलहाल तो अपने गाड़ी को लेकर के हम जा रहे हैं अपने दुकान पे। देख सकते हैं धीरे धीरे 30 के स्पीड पे गाड़ी चलाते हुए जा रहे हैं दुकान। और दुकान जा कर के देखते हैं आसपास के किसी मिस्त्री को दिखाएंगे, अगर वो देख लेंगे इसका प्रॉब्लम और बनाएंगे तो अच्छी बात है, और अगर नहीं बनाएंगे तो फिर देखते हैं ओला सर्विस सेंटर में गाड़ी देना होगा। और पता है गाइस, ओला सर्विस सेंटर में गाड़ी देने का मतलब है कि 1 महीने की छुट्टी अगर कोई मेजर प्रॉब्लम हुआ है। तो पहले बाहर में दिखाते हैं, पहले दुकान पहुँचते हैं और गाड़ी को बाहर में दिखाते हैं कि क्या समस्या, अगर बन जाता है तो गुड, नहीं तो फिर देखते हैं सर्विस सेंटर में गाड़ी को देंगे। तो फिलहाल पहुँचते हैं दुकान अपने और उसके बाद देखते हैं, इसको एग्जामिन करते हैं और आपको भी अपने वीडियो में हम दिखाएंगे खटखट की आवाज़ कैसे आ रही है। आप लोगों को ओला के बारे में अगर जानकारी हो तो बताइए ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। इधर में तो कुछ ऐसा दिख नहीं रहा जहाँ से ये आवाज़ आ रहा है, पता नहीं कहाँ से आवाज़ आ रहा है। अभी जैसे ये चक्का घुमा रहे हैं तो कोई आवाज़ नहीं आ रहा है। देखिए ऐसे घुमा रहे हैं तो कोई आवाज़ खटखट का नहीं आ रहा है, जबकि व्हील ऐसे ही घूमता है जब गाड़ी चलती है तो, सॉरी ऐसे घूमती है। लेकिन जैसे ही गाड़ी चला रहे हैं तो खटखट का आवाज़ आ रहा है। हमको लगा इसका बॉल टूट गया होगा, बैरिंग, तो वो भी बैरिंग नहीं टूटा हुआ है, ये भी ठीक है। और हमको लगता है 2 ही समस्या, या तो बैरिंग होगा नहीं तो फिर ब्रेक शूज़ टूटा होगा। देखते हैं मिस्त्री के यहाँ ले जा करके क्या समस्या बता रहा है इसका। फिलहाल तो इसको भी ऐसे नचा रहे हैं देखिए, लेकिन कोई आवाज़ नहीं आ रहा है। देखिए यही घट का आवाज़ आ रहा है, इसमें से कुछ पता ही नहीं चल रहा है। तो गाइस अभी आ गए हैं मिस्त्री के यहाँ गाड़ी को दिखाने के लिए, गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है मिस्त्री जी अभी चेक कर रहे हैं। और अभी हम गाड़ी ऑन करके 20 के स्पीड पे चला भी रहे थे तो घट का आवाज़ आ रहा था, वही अभी देख रहे हैं मिस्त्री जी कि क्या समस्या है इसमें। इसको खोलना भी जो है वो समस्याजनक चीज़ है, क्योंकि ओला गाड़ी ऐसा है कि कोई जल्दी बनाना नहीं चाहता है और कुछ पार्ट्स ऐसा है अगर कुछ गड़बड़ अगर हो गया तो समस्या ही समस्या है। तो फिलहाल अभी मिस्त्री चेक कर रहे हैं, चेक करते हैं फिर बताते हैं क्या समस्या आ रही है। तो यहाँ पर तो मिस्त्री जी बता रहे हैं कि डिस्क जो ड्रम ब्रेक है उसी के अंदर में कुछ समस्या है, उसी में स्प्रिंग वगैरह कुछ टूटा हुआ है, इसी से घट की आवाज़ आ रही है। तो मिस्त्री जी राय दे रहे हैं कि आप एजेंसी में ले जाइए, वहीं पे गाड़ी दिखाइए। तो चलिए इसको ले जाते हैं और यहाँ से ले जाके घर पे लगा देंगे और देखते हैं कल अगर समय मिलता है तो कल, नहीं तो फिर संडे के दिन एजेंसी में गाड़ी को हम जांच कराते हैं कि आखिर समस्या क्या आ रही है। अभी गाय माता को दिए हैं रोटी खाने के लिए, तो रोटी खा ली है और नीचे पूड़ी पड़ा हुआ है। गाय माता पूड़ी नहीं खा रही है, बोल रही है कि हम रिफाइंड वाला सामान नहीं खाएंगे। देखिए गाय के पास भी कितना समझदारी है, गाय माता जो है रिफाइंड वाला सामान नहीं खा रही है।